And last week, we concluded on the aspect of the hindrances that people or other faiths have in accepting the gospel. पिछली बार हमने मनन किया था वो बाधाएं जो दूसरे विश्वास के लोग हैं उनको सुसमाचार स्वीकार करने में क्या क्या बाधाएं आती हैं। The past few weeks we're looking at the aspect of us being ambassadors of Christ. और हम देख रहे थे हम जो परमेश्वर यीशु मसीह के राजदूत हैं। The last three Wednesdays we spoke about 8 hindrances Christians have to communicate gospel. और पिछले तीन बुधवार से हम देख रहे थे 8 बाधाएं जो विश्वासी लोगों को मसीह लोगों को होती है सुसमाचार बांटने में। And last week we spoke about 4 hindrances that others have from other faiths in receiving the gospel. और पिछले हफ्ते हमने देखा वो 4 बाधाएं जो दूसरे विश्वास के लोगों को सुसमाचार स्वीकार करने में आती हैं। And tonight we're going to look at a different aspect of our being ambassadors. आज हम एक और पहलू को देखेंगे हम जो प्रभु यीशु मसीह के राजदूत हैं उसका। And that is in the term, in the context of defending our faith in Christ. और वो है प्रभु यीशु मसीह में जो हमारा विश्वास है उसकी सुरक्षा करना। Now in 1 Peter 3:15 Peter writes. पहला पत्रस 3:15 में पत्रस लिखते हैं। Always be prepared to give an answer to everyone who has a reason for the hope that you've got. तो उसे उत्तर देने के लिए कोई हमसे पूछे तो उसके उसे उत्तर देने के लिए सर्वदा तैयार रहो पर नम्रता और भय के साथ। So there's a gentleness and respect. सदा तैयार रहो नम्रता और भय के साथ। Now here it's not a question of we going to people and sharing gospel, but them coming to us and asking us questions. और यहाँ पे जो प्रश्न है वो ये नहीं है कि हम जाके सुसमाचार बांट रहे हैं पर बात ये है कि वो आके हमसे प्रश्न पूछ रहे हैं। It's not always that God takes us to people. He brings people to us also. और ऐसा नहीं कि परमेश्वर हर बार हमें ही लोगों के पास लेके जाते हैं, लोगों को भी हमारे पास लेके आते हैं। And then ask the reason for the faith that we have. ताकि वो हमारे से अगर पूछे क्या कारण है हमारे विश्वास के बारे में। For us to defend our faith. कि हम अपने विश्वास की रक्षा कर पाए उसको रक्षा कर पाए। Now this is called in Greek a word called apologia. Apologia means defending your faith, and from that word we get the term apologetics. और ये apologia यूनानी शब्द है और इसका और इसी से जो हम बोलते हैं कि अपने विश्वास की रक्षा करना जिसका मतलब है अपने विश्वास की रक्षा करना। There's a particular ministry also today in the world called apologetics. और एक आज के समय में एक सेवकाई भी है जो जिसको अपोलोजेटिक्स यानी अपने आप माफ करने वाली बातें या अपने आप को अपने विश्वास की रक्षा करने वाला। Not apologizing, but apologetics. अच्छा, not that apology. No. It is basically defending your faith in Jesus. और ये apology मतलब वो नहीं कि क्षमा मांगने वाली apology, but ये है कि प्रभु यीशु मसीह में अपने विश्वास की रक्षा करना। Actually, when people ask us questions about our faith, we must know why we believe in Jesus and explain to them why we believe. और जो हम इसका मतलब ये है कि जब लोग हमसे पूछें कि भाई तुम प्रभु यीशु मसीह विश्वास कर क्यों करते हो तो हम बताने वाले हों कि हम क्यों विश्वास करते हैं। It's a very misunderstood ministry, this is apologetics. People think that we have to defend the faith in Christ, defend Christ in the context of philosophy, cosmology, universe creation, all those things, they go into all kinds of ways of trying to justify God's existence and Christ's salvation. But the real apologetics is defending your faith, why you believe. तो लोग हमसे जब पूछते हैं कि भाई बहुत सोचते हैं कि हमें बड़ी बड़ी बातों के बारे में उनसे वाद विवाद करना है, सूरज चांद कैसे बना, परमेश्वर है कि नहीं है, इन सब चीजों पर। वास्तव में ऐसा नहीं है। अपोलोजेटिक्स मतलब है कि हम क्यों प्रभु यीशु मसीह में विश्वास करते हैं। Our faith there is why we believe in Jesus. We don't have to defend the whole Christ to the whole world. हमें सिर्फ अपने विश्वास की रक्षा करनी है, उसके बारे में बताना है। हमें पूरे संसार के बातों का, बड़ी बड़ी गहरी बातों का हमारे को उसको उनको ज्ञान नहीं देना। Our Lord doesn't need our defense. We defend our faith, not the Lord. हमें अपने प्रभु की रक्षा करने की हमें जरूरत नहीं है, हमें सिर्फ अपने विश्वास की रक्षा करनी है। And why do people come and ask us? Because almost everybody who is searching for God in the world are searching for peace, salvation and joy. और लोग हमसे आके क्यों पूछते हैं? क्योंकि पूरे संसार के लोग जो हैं शांति, आनंद और खुशी को ढूंढ रहे हैं। When we walk in the ways of God, by default we manifest the peace and joy of the Lord.
जब हम प्रभु के मार्ग में चलते हैं तो स्वाभाविक रीति से अपने आप ही हम जो है परमेश्वर की शांति को, उसके आनंद को प्रकट करते हैं। We are the workmanship of God. हम परमेश्वर के हाथ के बनाए, हम उसके कहा उसके कार्य का उसके बनाई हुई चीजें हैं। And God demonstrates to people of other faith the peace and joy which is given us, which is so infectious for them to come and ask us, how come you have so much of peace and joy? और जब प्रभु के मार्ग में चलते हैं तो ये इतना अपने आप को इतना आकर्षक होता है कि लोग अपने आप आके हमसे पूछने लगते हैं कि भाई तुम्हारे पास ये शांति आनंद इतनी खुशी क्यों है? It's not always that a success in life is going to be an example to other people. और ये ऐसा नहीं है कि हम अपने जीवन में कितने सफल हैं वो ही एक लोगों के लिए उदाहरण होगा। Is also our response to apparent failures that will attract people's attention. हम अपने जीवन में जब निष्फलताएं आती हैं, सफलताएं आती हैं, उसको कैसे सामना करते हैं, उससे भी लोग हमारी ओर आकर्षित होते हैं। For example, in the corporate world, when you work in a company, you feel that when you work hard and honest, efficient, you must get promotion. If you don't get promotion, you can't be a witness to people. और आप जैसे ऑफिसों में काम करते हैं कॉर्पोरेट में और आप सोचते हैं बड़ी मेहनत करी है मैंने, मुझे प्रमोशन मिलना चाहिए, तनख्वाह बढ़नी चाहिए, पर आपको ऐसा नहीं मिलता और आप बड़ी कठिन परिस्थिति में आ जाते हैं। And then you begin to wonder, I'm working so hard, what will my colleagues think? I'm not getting any promotion. Is this Christian life? No success in life. And we think only promotion can be a witness to other people. और हम सोचने लगते हैं कि ये जो मेरे साथी हैं सोचेंगे कि ये मसीह है, प्रभु पे विश्वास करता है और इसके जीवन में तो कोई सफलता नहीं है, इसको कोई आशीष नहीं मिल रही, तो उनके लिए सिर्फ आशीष मिलना, अपने जीवन में सफल होना ही वो है कि भाई ये सही वो है, मार्ग पे चल रहा है। It's not only when you're successful that you can manifest the joy and peace of God. और ये जरूरी नहीं है कि हम जब सफल हैं तभी हम परमेश्वर की शांति आनंद को प्रकट कर सकते हैं। In fact, peace and joy with apparent failures is more effective to be a witness to other people. बनिस्बत ये है कि अगर हम निष्फल होते हैं, असफल होते हैं अपने जीवन में, तब हम प्रभु के आनंद और शांति को ज्यादा अच्छी से प्रकट कर सकते हैं। When you work hard, when you work efficiently and you work efficiently, honestly and with integrity, people or colleagues know that, everyone knows, they can see it in your life, in your work. और जब हम मेहनत से, ईमानदारी से काम करते हैं अपने ऑफिसों में तो सब लोग जो है उस चीज को देख सकते हैं, वो सबको दिखाई देता है। You get promotion and not recognition and still you don't get upset about it and you keep on working and have peace and joy, that attracts people. और जब हम अपने ऑफिस में बड़ी मेहनत कर रहे हैं उसके बाद भी जब हमारे को कोई तरक्की नहीं मिल रही तो फिर भी हमारे अंदर शांति आनंद है तो उससे लोग बड़े आकर्षित होते हैं हमारी तरफ। Because peace and joy is independent of difficult circumstances. We all have peace and joy when you walk with God. और ये शांति आनंद जो है ये इस बात पर निर्भर करता है परमेश्वर के साथ कैसे चल रहे हैं। जब हम परमेश्वर के साथ चलते हैं तो ये स्वाभाविक रीति से हमारे अंदर ये परमेश्वर का आनंद और शांति बनी रहती है। So people come and ask us, how come you are having so many difficulties in life, you are getting promotion, yet you have got peace and joy, what is the reason for that? They come and ask us, you only have to give an answer. तो जब लोग आके हमसे पूछते हैं भाई तुम्हारे को इतनी मेहनत करने के बावजूद कुछ प्रमोशन नहीं मिल रहा, कुछ वो नहीं मिल रही और फिर भी आप बड़े शांति हैं, खुशी में हैं, इसका क्या कारण है? लोग अपने आप आके पूछते हैं हमसे। In fact, I give one example. There are many examples whereby there's a tragedy in the family, the sickness in the family, difficult circumstances. Yet when you walk with God, you have peace and joy, and they will realize it's because of a hope you have got. और जब देखें हमारे जीवन में बड़ी परेशानियां हैं, कठिनाइयां हैं, परिवार में भी बड़ी समस्याएं हैं, फिर भी हम जो है परमेश्वर के साथ कैसे बड़े शांति आनंद के साथ चल रहे हैं तो वो इस बात को वो सोच लगते हैं कि ये कैसे है कि इनके पास इतनी शांति आनंद है। They will realize that this peace and joy we have is because we have some hope that they don't have. हाँ, और वो इस बात को समझते हैं कि जब ये देखते हैं इनके पास कुछ ना कुछ आशा है जिसके कारण से ये इतने शांति और आनंद के साथ हैं। That's why we have to give an answer to everyone who asks the reason for the hope that we have got. तो हमारे पास उनको उत्तर देने के लिए होना चाहिए, हरदम तैयार होना चाहिए कि क्या कारण है जिसके कारण हमारे को एक आशा हमारे पास है। Actually, according to the Bible, hope is not a state of mind. Hope is a person. और बाइबल के अनुसार ये आशा जो है ये एक सोचने की व्यथा नहीं है, ये तो एक व्यक्ति है आशा। Who's that person? He's Jesus Christ. और ये व्यक्ति कौन है? ये प्रभु यीशु मसीह है। In 1 Timothy chapter 1 verse 1 it says Jesus Christ, comma, our hope.
और पहला तिमोथी पहला अध्याय उसकी पहली आयत में कहता है कि प्रभु यीशु मसीह हमारी आशा, He himself is our hope. प्रभु यीशु मसीह खुद हमारी आशा है. Interestingly, we find in the Bible that peace is a person. और बड़ी अद्भुत बात है, बाइबल में शांति भी है, वो भी एक व्यक्ति है. In Micah chapter 5 verse 5 talks about Jesus being our peace. He will be their peace. और मीका 5:5 में हम देखते हैं कि वहां पे भी लिखा है कि प्रभु जो है उनकी शांति होगा, वो हमारी शांति होगा, व्यक्ति है वो. The context here is about how the Messiah will be born in Bethlehem and for the Jews, he will be born among the Jews and they will live securely for he will be their peace. Whose peace? The peace of the Jews, the Israelites. और वो कहता है शांति, ये लोग जो हैं वहाँ पे बड़ी शांति से रहेंगे, शांति का वह शांति का मूल होगा और हमारे राजभवन में पांव धरे. तब वो कहता है कि ये 7 चरवाहे वाला 8 प्रधान मनुष्य, कहता है कि ये जो शांति का मूल जो है वो यीशु मसीह हमारी शांति का मूल होगा. सो ही इज आवर पीस, माइका 5:5. तो मीका 5:5 के अनुसार वह हमारी शांति का मूल है. ही इज होप, 1 तिमोथी 1:1. पहला तिमोथी पहला अध्याय पहली आयत के अनुसार वो हमारी आशा है. He is our righteousness. और वो हमारी धार्मिकता भी है. 1 Corinthians chapter 1 verse 30 says, Christ has become for us wisdom from God, that is our righteousness, holiness and redemption. और पहला करिन्थियों पहला अध्याय 30वीं आयत के अनुसार वो कहता है परंतु उसी की ओर से तुम मसीह यीशु में हो जो परमेश्वर और से हमारे लिए ज्ञान ठहरा है, अर्थात धर्म, पवित्रता और छुटकारा. Because with the workmanship of God, God will demonstrate through us the peace and joy to people who are searching for peace and joy, who will come and ask us questions. और क्योंकि हम परमेश्वर के हाथ के बनाए हुए सृष्टि हैं और हम परमेश्वर के हैं, और इसलिए जब हम परमेश्वर की शांति आनंद हमारे अंदर दिखाई देती है तो लोग आके हमसे पूछेंगे कि ये शांति और आनंद का कारण क्या है. And we only have to explain to them that this peace and joy is because the hope that they have got, and that hope is the person of Jesus. और हमें सिर्फ यही बताना है कि ये जो ये खुशी है हमारे जीवन में वो ये उस आशा के कारण से है, और ये आशा जो है ये प्रभु यीशु मसीह है, व्यक्ति है. And we have to focus on the gospel, focus on Christ and Christ crucified, and not get diverted to other areas. तो हमें सिर्फ हमारा ध्यान जो है सिर्फ प्रभु यीशु मसीह पे, प्रभु यीशु मसीह जो क्रूस पे चढ़ाए गए हैं और उसके सुसमाचार के ऊपर ही हमारा ध्यान होना चाहिए. हमारे ध्यान को इधर उधर भटकना नहीं चाहिए बाकी बातों में. Sometimes Christians become very disappointed and discouraged when they're not able to answer questions that others put to them. और कई बार मसीह लोग बड़े निराश हो जाते हैं कि क्योंकि जब लोग उनसे प्रश्न पूछते हैं वो उत्तर नहीं दे पाते. Apologies doesn't necessarily mean every question they ask you have to answer. और इसका ये स्वाभाविक है कि ये जरूरी नहीं है कि जितने भी हमसे कोई प्रश्न पूछे सबका उत्तर हम दे पाएं. Even God will not answer all the questions that we put to him. परमेश्वर से भी हम जब सारे कितने प्रश्न डालते हैं, प्रश्न से पूछते हैं, परमेश्वर भी सबका उत्तर नहीं देते. Because there are some reasons why he will not answer our questions. क्योंकि कुछ कारण है जिस कारण से परमेश्वर जो है हमारे प्रश्नों का उत्तर नहीं देते. But he's not going to answer. Why are we trying to answer every question that people put to us? जब परमेश्वर हमारे प्रश्नों का उत्तर नहीं दे रहे हर प्रश्न का, तो हम क्यों सारे लोगों का उत्तर, सारे प्रश्नों का उत्तर देने के बारे में सोचते हैं? So what are some reasons why God will not answer questions that people put to him? तो क्या कारण है, कुछ कारण जो है जिनको हम देखें कि क्यों परमेश्वर जो है जब प्रश्न लोग पूछते हैं परमेश्वर से वो उत्तर नहीं देते. नंबर 1, when the question is totally irrelevant. पहला तो कारण ये है क्योंकि उसका कोई संदर्भ ही नहीं है, कोई मतलब नहीं है उस प्रश्न का. So when you ask questions of God and of God's people, things that don't really concern us, we simply ask for the sake of asking. और कई बार हम सिर्फ पूछने के लिए प्रश्न पूछते हैं परमेश्वर के बारे में जिसका कोई मतलब ही नहीं है, इसलिए परमेश्वर उत्तर नहीं देते. In our evangelism also people come with questions and we think every question we have to answer. We don't have to answer every question. और हम जो सुसमाचार बांटते हैं उसमें भी हम सोचते हैं कि जब लोग हमसे प्रश्न पूछेंगे हमें सब प्रश्नों का उत्तर देना है. जरूरी नहीं है सब प्रश्नों का उत्तर देना. Don't waste time answering irrelevant questions. बे मतलब के प्रश्नों का उत्तर देने में अपना समय बर्बाद ना करें. Let me explain one example from the Bible about an irrelevant question that someone put to Jesus. और एक बेमतलब के प्रश्न का उदाहरण देंगे जब एक प्रभु यीशु मसीह से एक व्यक्ति ने प्रश्न पूछा. The 21st chapter of John, the Lord restores Peter
to the fellowship by asking him to, by making him reaffirm, I love you, Lord, I love you, Lord, I love you, Lord. और यहोन्ना के 21वें अध्याय में प्रभु यीशु मसीह उससे पूछते, जैसे पतरस को जब लेके आते हैं वापस अपने उसमें और उससे पूछते हैं कि क्या तू मुझसे प्रेम करता है, क्या तू मुझसे प्रेम करता है, और वो बोलता है हाँ प्रभु मैं तुझसे प्रेम करता हूँ. And the Lord says, feed my lambs, feed my sheep, take care of my sheep. और प्रभु कहते हैं मेरी भेड़ों को चरा, मेरे भेड़ों की रखवाली कर, मेरी भेड़ों को संभाल. That's found in 21st chapter of John, verses 15 to 17. और ये हम पढ़ सकते हैं यहोन्ना 21वें अध्याय में 15 से 17वीं आयत में. Then from verse 18 we read, और फिर हम 18वीं आयत से आगे हम पढ़ते हैं. The Lord further tells Peter, और वहां पतरस को प्रभु यीशु मसीह और आगे बताते हैं, when you are young, you dress yourself and went where you wanted to go. कि जब तू जवान था, जहां तू चाहता था कमर बांध के वहां चला जाता था. And when you are old, someone else will dress you and take you did not want to go. परंतु जब तू बूढ़ा होगा तो अपने हाथ लंबे करेगा और दूसरे तेरी कमर बांध कर जहां तू ना चाहेगा वहां तुझे ले जाएंगे. By this explain to Peter how Peter is going to glorify Jesus in his old age. और वहां इन बातों से पतरस को बताना चाहते थे परमेश्वर कि कैसे मृत्यु के में परमेश्वर की महिमा करेगा. He is preparing him for his ministry towards the end of his life. उसको तैयार कर रहे हैं प्रभु उसकी सेवकाई जो उसके जीवन के अंत में उसे करनी है. Confirming that he will live to see old age. ये साबित बताते हुए कि इसमें ये कि तू बुढ़ापे तक जिएगा. And when Peter hears that he says, he talks about probably referring to John, what about him, Lord? और पतरस जब फिर कर उस चेले के बारे में पूछता है, शायद वो यहोन्ना है, वो पूछता है प्रभु इसके बारे में क्या है? If I am going to glorify you in my old age by facing difficulties and trials, what about him? और जब मैं अपने बुढ़ापे में कठिनाई सामना करके आपके नाम की महिमा करूंगा तो इस चेले का क्या है, इसका क्या है? And because the general feeling was that John was very very close to Jesus, he was very among all disciples he was the closest, so Peter must have thought maybe John will escape punishment, so what about him? और क्योंकि ये माना जाता है कि यहोन्ना प्रभु यीशु मसीह के सबसे प्रिय चेलों में पहले थे, उनसे हर जगह प्रभु उसको साथ लेके जाते थे, तो पत्र से सोच रहा था कि जब मेरे को ये सारी सजा मिलेगी तो ये यहोन्ना का क्या होगा, प्रभु इससे पूछता है. इसलिए इन दिस कॉन्टेक्स्ट जीसस टेल्स पीटर, इफ आई वांट टू रिमेन टिल आई कम बैक, व्हाट इज दैट टू यू, यू मस्ट फॉलो मी. और प्रभु उसको उत्तर देते हैं, यदि मैं चाहूं कि वह मेरे आने तक ठहरा रहे तो तुझे क्या, तू मेरे पीछे हो ले. He does not say he's going to remain till I come back. If I want to remain till I come back, what is that to you? प्रभु ये नहीं कह रहे हैं कि ये जब तक मैं नहीं आऊंगा ये रहेगा, पर ये कह रहे हैं कि अगर मैं चाहूं कि ये मेरे आने तक ठहरा रहे तो तुझे क्या है? In modern language, none of your business. अगर उसे आज के विषय में बोले तो तेरा कोई मतलब नहीं है इस बात से. Just to pacify Peter, Christ could have said, don't worry Peter, even John will suffer, because John actually suffered. और पत्र को शांति देने के लिए प्रभु बोल सकते थे कि तू चिंता मत कर, इसको भी दुख उठाना है क्योंकि यहोन्ना ने भी दुख उठाया बाद में. For example, the book of Revelation, chapter 1, verse 9 says, John writes, I, John, your brother and companion, in the kingdom, suffering and patient endurance which are ours in Christ Jesus. क्योंकि पहला प्रकाशित वाक्य के पहला अध्याय उसकी 9वीं आयत में यहोन्ना लिखता है, मैं यहोन्ना जो तुम्हारा भाई यीशु का कलेश और राज्य और धीरज में तुम्हारा सहभागी हूँ. So in other words, just to pacify Peter, Christ could say, oh, don't worry Peter, even he also suffer. But he didn't say that. पतरस को शांति देने के लिए प्रभु बोल सकते थे कि चिंता मत कर, ये भी दुख उठाएगा, पर प्रभु ने उसका उत्तर नहीं दिया. The Lord wanted Peter to focus on his calling, his ministry, and not ask about things that are irrelevant to him. प्रभु चाहते थे कि पतरस जो है, जो उसकी बुलाहट है, जो उसकी सेवकाई है, उस पर ध्यान दे, दूसरों की बातों पर ध्यान ना दे वो क्या करेंगे. In the same way, so often we find people asking us questions, not relevant for them, and we try our best to answer. If we don't answer, we feel we let down God, we have failed God, and we unnecessarily begin to depression and upset about it. और हमसे भी लोग जो है बेमतलब के प्रश्न पूछते हैं और हम उनका उत्तर नहीं दे पाते, सोचते हैं हम बड़े निराश जाते हैं, प्रभु मैं इनका उत्तर नहीं दे पाया, और बहुत दुख मनाने लगते हैं. We don't have to answer every question, especially when this totally irrelevant. For example, people ask me sometimes, who was Cain's wife? और हमें बेमतलब के प्रश्नों का उत्तर नहीं देना है, जैसे कई बार भाई बता रहे हैं कि उनसे लोग पूछते हैं कि कैन की पत्नी कौन थी. What does it matter who was Cain's wife? इससे क्या फर्क पड़ता है कैन की पत्नी कौन थी? He lived so many thousands of years ago, he lived. Whose wife is not no relevance to us. वो इतने हजार साल पहले जिया, उसकी पत्नी कौन थी, इससे हमारे को क्या मतलब है, कोई मतलब नहीं है हमारा उससे. In a lighter vein, I answer by saying,
डोंट बी इंटरेस्टेड इन समबडी एल्सस वाइफ. तो उसको मजाक में भाई बोल देते हैं कि दूसरे की पत्नी के उसमें तुम क्यों अपनी टांग अड़ा रहे हो. So it doesn't really matter who was Ken's wife. So ignore it. We must ask questions concerning us, and when people ask questions concerning their walk with God, of course we have to answer. And especially when they ask about our faith. और हमें जो है इसलिए बेमतलब के प्रश्नों का उत्तर नहीं देना, पर हमारे से अगर वो पूछते हैं, हम परमेश्वर के वचन के बारे पूछते हैं या हमारे विश्वास के बारे में कुछ पूछते हैं, तो हमारे को जरूर उसका उत्तर देना चाहिए. The second reason why God will not answer is when the question is dishonest. और दूसरी बात जब परमेश्वर उत्तर नहीं देते हैं प्रश्न का, वो है जब प्रश्न जो है वो ईमानदारी से नहीं पूछा गया. There are people who ask questions not because they want the answer, but they want to just divert attention from what we are focusing on. लोग हमसे कई बार प्रश्न पूछते हैं इसलिए नहीं कि वो उसका उत्तर चाहते हैं, वो सिर्फ इसलिए प्रश्न पूछते हैं हमारा जो हम बात उन्हें बता रहे हैं उससे उनका हमारा ध्यान भटका दे. They are dishonest because they don't interested in the answer. वो ईमानदारी से नहीं पूछ रहे हैं क्योंकि उन्हें उत्तर से कोई मतलब नहीं है. Again, I show from the Bible an example. Matthew chapter 21. और बाइबल से एक उदाहरण और देखेंगे, मत्ती उसका 21वां अध्याय. 23 से लेकर 27वीं आयत को अगर हम देखें. The Pharisees and teachers of the law come to Jesus and ask him a question. और महायाजक और पुरनिये और ये सब आके प्रभु से प्रश्न पूछते हैं. By what authority are you doing this thing? Who gave the authority? ये जो काम किसके जो ने किया है वो किसके अधिकार से करता है, तुझे किया अधिकार किसने दिया है. They are challenging Jesus. वो प्रभु यीशु मसीह को चुनौती दे रहे हैं. The Lord knew the hearts of these people. और प्रभु उन लोगों के हृदय को जानते थे. He could have said, I am doing this by the authority of my Father in heaven. वो कह सकते थे कि मैं ये अपने पिता के अधिकार से कर रहा हूं जो स्वर्ग में है. He didn't say that. पर प्रभु ने ऐसा उत्तर नहीं दिया. He responded by saying, प्रभु ने उत्तर दिया, I'll also ask you a question. मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूँ. If you answer my question, I will answer your question. और यदि तुम मुझे बताओगे तो मैं भी तुम्हें बताऊंगा. And the Lord asked them a question. और प्रभु ने उनसे प्रश्न पूछा. John's baptism was from heaven or from earth? यूहन्ना का बपतिस्मा स्वर्ग का था या मनुष्य का था? And these people have a small discussion among themselves. और ये आपस में वाद-विवाद करने लगे. They talk कुछ-कुछ-कुछ-कुछ. They're talking among themselves. आपस में जो है खुसर-पुसर शुरू कर दी इन्होंने. If we say from heaven, he will say, why don't you believe in John the Baptist? यदि हम कहेंगे कि स्वर्ग से है, तो कहेंगे कि तुमने उसके बपतिस्मे पे विश्वास क्यों नहीं किया? If we say from earth, people believe he's the prophet, then people will not like what he say, so they know what to say. और यदि हम कहेंगे मनुष्य की ओर से है, तो ये भीड़ का डर है क्योंकि वो जानते थे कि यूहन्ना को बपतिस्मा, क्योंकि वे सब यूहन्ना को बपतिस्मा जानते थे. And they come to a conclusion. और वो इस निश्चय पे पहुंचते हैं. Minutes of the meeting, we do not know. और वो minutes of the meeting जो उसमें लिखा meeting का जो उसका सभा का अंत में वो कहते हैं कि भाई हमें नहीं पता इसका उत्तर. And Jesus says, neither will I tell you by what authority I'm doing these things. और प्रभु यीशु मसीह बोलते हैं मैं भी तुम्हें नहीं बताऊंगा कि मैं किसके अधिकार से करता हूँ. Lord knew the answer, he did not give the answer. प्रभु जानते थे उत्तर को पर उत्तर नहीं दिया. Authority was by the Father in heaven. उसे अधिकार था जो स्वर्ग के पिता का की ओर से अधिकार था. फिर गिवन द आंसर दे वुड आस्क सम अदर क्वेश्चन. अगर प्रभु ये उत्तर दे देते तो वो फिर और एक प्रश्न पूछते. एंड देयरफॉर इवन दो ही न्यू द आंसर ही डिड नॉट गिव द आंसर. और इसलिए प्रभु उत्तर को जानते हुए भी उन्होंने उत्तर नहीं दिया. हाउ मेनी टाइम्स पीपल आस्क अस क्वेश्चंस वी डोंट नो द आंसर वी गिव सम आंसर. और कई बार लोग हमसे प्रश्न पूछते हैं और हमें उत्तर नहीं पता होता और फिर भी हम कुछ भी उत्तर दे देते हैं. Now, how do we know that someone's asking a genuine question or not? How do you know we're honest or dishonest? अब हमें कैसे पता चले कि ये जो प्रश्न हमसे व्यक्ति पूछ रहा है ये ईमानदारी से पूछ रहा है या इसके मन में कुछ छल है? I'll give a simple test. एक उसको परखने का एक तरीका है. When they ask a question, अगर आपसे वो प्रश्न पूछते हैं, and you give the answer from the Bible, और आप बाइबल से उसका उत्तर देते हैं, before they finish the answer, they ask one more question. इससे पहले आप उस उत्तर को खत्म करें वो एक और आपसे प्रश्न पूछ लेंगे. Who wants to start answering from the Bible? They know this man knows what he is talking, and they are interested in the answer. They want to put one more question to try to trap you. और वो जब देखेंगे कि भाई इस प्रश्न का तो उत्तर इसको पता है और ये बाइबल से बता रहा है, तो वो आपको फंसाने के लिए उस बात को छोड़कर दूसरा प्रश्न पूछेंगे. Don't get caught up in this trap. तो आप इस जाल में ना फंसे. And you find people try to put traps on Jesus also. आप देखते हैं प्रभु यीशु मसीह पे भी लोगों ने जाल फंसान उनको जाल फंसाने
और व्यभिचार में स्त्री पकड़ी गई, उसको लेके आया कि पुराने व्यवस्था के अनुसार इसको पथरवा करना है, हमें इसको पथरवा करें। और वो प्रभु यीशु मसीह को उनकी बातों में फंसाना चाह रहे थे। And they were not interested in answer. They wanted to trap him in his words. If he said stone, he could have gone against the Roman law. और वो फंसाना उनको उत्तर में मतलब नहीं था। वो यीशु मसीह को फंसाना चाहते थे कि अगर वो यीशु मसीह कहेंगे कि पथरवा कर दो, तो वो कहेंगे तुमने तो रोमी व्यवस्था, रोमी का जो कानून है उसको तोड़ दिया। If he said don't stone, he would have gone against the Jewish law. और अगर कहें कि इसे पथरवा मत करो, तो यहूदियों का जो कानून है उसके विरोध की बात हो जाएगी। And Roman law means only a Roman citizen can pass a sentence of death. और रोम का कानून ये था कि मृत्यु दंड जो सिर्फ रोम सरकार दे सकती थी। The Lord was not a citizen of Rome, unlike Paul, he didn't have Roman citizenship. और प्रभु यीशु मसीह तो रोमी नागरिक नहीं थे, जैसे पौलुस था वो रोमी नागरिक था। And therefore they tried to trap him. और इसलिए प्रभु यीशु मसीह को जाल में फंसाने की कोशिश कर रहे थे। Similarly, the Pharisees brought Herodians to Jesus to ask him question, should he pay taxes to Caesar or not? और इसी तरह से प्रभु यीशु मसीह के पास हेरोदियंस आके पूछने लगे कि क्या हमें कर देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए। Again trying to trap him. So don't waste your time with people who are dishonest in asking you questions. और वो उसमें भी प्रभु यीशु मसीह को फंसाना चाह रहे थे, इसलिए हम जब हमें दिखता है कि लोग जो है ईमानदारी से प्रश्न नहीं पूछ रहे, तो हमें उनका उत्तर नहीं देना चाहिए। We are supposed to share from the word of God, defend our faith in Jesus, and then leave it to God to draw them to Jesus. हमें तो अपने विश्वास वचन से उनसे बात करनी है, अपने विश्वास के बारे में बताना है, और बाकी परमेश्वर के हाथ में सौंप दें कि वो अपने आप उन लोगों को लेके आए विश्वास में। The third reason why God won't answer questions and we also need not have to answer is when people are spiritually immature to understand. और तीसरी बात हमें उत्तर नहीं देना, जब वो हम देखते हैं कि वो लोग जो हैं आत्मिक रीति से परिपक्व नहीं है कि उस उत्तर को समझ पाए। The Lord told the disciples in John chapter 16 verse 12. और यीशु मसीह ने यूहन्ना 16 उसकी 12वीं आयत में अपने चेलों से कहा, I have many more things to tell you more than you can now bear. मैंने मुझे तुमसे और भी बहुत सी बातें कहनी है, परंतु अभी तुम उसको सह नहीं सकते। So tell you now, you won't be able to understand. अगर मैं अभी बता भी दूं तो तुम नहीं समझोगे। You don't have the spiritual maturity to understand, so I have many more things to tell you, but you cannot understand. क्यों? मैं बहुत सारी बातें तुम्हें बताना चाहता हूं, पर तुम आत्मिक रीति से अभी परिपक्व नहीं हो उसके लिए। The same when people ask us questions they're not able to understand, don't waste your time answering. तो जब लोग आपसे प्रश्न पूछते हैं जिसको वो समझ ही नहीं पाएंगे, तो आप अपना समय बर्बाद ना करें उनको उत्तर देके। For example, the apostle Paul preached Christ. उदाहरण के लिए पौलुस ने प्रभु यीशु मसीह का प्रचार किया। He preached Christ crucified. प्रभु यीशु मसीह जो क्रूस पे चढ़े हैं, क्रूस पे चढ़े हुए प्रभु यीशु मसीह का प्रचार किया। He didn't preach Trinity. He preached Christ. और उसने गिल्टी ट्रिनिटी उसने त्रिएक परमेश्वर का प्रचार नहीं किया, उसने सिर्फ प्रभु यीशु मसीह का प्रचार किया। Now they won't understand Trinity. Unbelievers. और जो अविश्वासी लोग हैं वो त्रिएक परमेश्वर की बात को नहीं समझेंगे। They'll ask you, how can three be in one? How can Father, Son, Holy Spirit all be in one? You're supposed to preach Christ. When they turn to Christ, then they can begin to understand the Father and the Holy Spirit. और वो हम क्या पूछेंगे, ये तीन परमेश्वर कैसे हो सकते हैं, तीनों एक में कैसे हो सकते हैं, वो उसके लिए तैयार नहीं है। आप जब वो प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार करेंगे, तब वो जाके इस बात में समझेंगे कि तीनों परमेश्वर कैसे परमेश्वर एक है। Nobody has access to God the Father without Jesus. प्रभु यीशु परमेश्वर के पास प्रभु यीशु मसीह के बिना किसी की पहुंच नहीं है। For example, in 1 John 2:23 we read. उदाहरण के लिए पहला यूहन्ना दूसरा अध्याय उसकी 23वीं आयत में हम पढ़ते हैं, No one who denies the Son has the Father. और जो पुत्र को इनकार करता है उसके पास पिता नहीं है। Who acknowledges the Son has the Father also. जो पुत्र को मान लेता है उसके पास पिता भी है। So we only preach Christ. When they turn to Christ, they begin to have fellowship with the Father and the Holy Spirit. और हमें सिर्फ प्रभु यीशु मसीह का प्रचार करना है। जब वो प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार करते हैं, तो वो उनकी वो पवित्र आत्मा और परमेश्वर के साथ भी उनकी सहभागिता होती है। Without believing in Christ, we can't have Holy Spirit living inside. We can't even know the Holy Spirit. जब तक प्रभु यीशु मसीह हमारे हृदय में नहीं है, प्रभु यीशु मसीह को हमने स्वीकार नहीं किया, पवित्र आत्मा जी हमारे हृदय में आ ही नहीं सकते। So many Christians try so hard to preach Trinity when they don't even understand Trinity properly. Preach Christ. And as they come to Christ, they begin to understand the other blessings of God.
और लोग जो है बड़ा परिश्रम करते हैं त्रिएक परमेश्वर के बारे में प्रचार करने समझने में। हमें प्रभु यीशु मसीह को समझना है, प्रभु यीशु मसीह को स्वीकार करना है। जब उसको समझेंगे ये तो परमेश्वर की त्रिएकता को भी हम समझेंगे। बिना आत्मिक परिपक्वता से परमेश्वर की गहरी बातों को हम नहीं समझ सकते। Another thing question people ask us is, I face this sometimes, who made God? और कई लोग एक और प्रश्न पूछते हैं भाई से, कई बार ये लोग पूछते हैं कि परमेश्वर को किसने बनाया? It's beyond comprehension. God has not made, he is, that's it. ये तो समझ से बाहर की बात है। परमेश्वर को किसी, परमेश्वर तो है, बस इतना ही है। Who created God? This question comes to me also. और भाई से कई बार लोग पूछते हैं परमेश्वर को किसने बनाया? Actually, this question comes only because people think anything created is created within time, space and matter. क्योंकि लोग ये प्रश्न इसलिए पूछते हैं कि वो सोचते हैं जो भी सृष्टि हुई है वो समय में, उसके जगह में और किसी चीज से मिलके बनी है। So within time, space and matter, things of this world were created. So they believe God also created only. और क्योंकि वो सोचते हैं कि हर चीज जो है समय के अनुसार किसी चीज से मिलके या किसी जगह को पे बनाई जाती है, इसलिए परमेश्वर को भी शायद परमेश्वर भी बनाया हुआ है। God is outside time, space and matter. पर परमेश्वर समय, जगह और जो समान चीज है उससे बाहर है। There's no beginning for God, that's why. परमेश्वर के लिए इसलिए कोई शुरुआत नहीं है। He is, that's it. He is. I am that I am. परमेश्वर कहता मैं हूँ जो हूँ वो है बस। Because God's outside time, space and matter, there's no beginning for God. और क्योंकि परमेश्वर जो है समय से, जगह से और वस्तु से बाहर है, इसलिए उसकी कोई शुरुआत और अंत नहीं, उसका कोई समय नहीं है। In fact, he created time, space and matter. वास्तविकता तो ये है कि परमेश्वर ने ही समय को, जगह को और चीजों को बनाया है। In Genesis chapter 1 verse 1 it says in the beginning time God created the heavens, space and the earth, matter. और पहली आयत उत्पत्ति की पहले अध्याय की उसमें लिखा है कि आदि में यानी समय और परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी यानी चीजों को बनाया और पृथ्वी की सृष्टि की, मतलब आकाश और पृथ्वी को बनाया। Beginning is time, heavens is and matter is earth. Okay, आदि जो है वो समय है, आकाश जो है वो जगह है और पृथ्वी जो है वो समान चीज है जिससे मिलके चीज बनाई गई। The triune God created the trinity of time, space and matter. और त्रिएक परमेश्वर ने समय और जगह और जिस चीज से सब चीज बनी है वो उस चीज को बनाया। Now, each one of them, time, space and matter, also trinities. और ये तीनों जो हैं, ये जगह, समय और जो समान जिससे बना है, ये तीनों भी जो है त्रिएकता है। आकाश और पृथ्वी, आकाश इज हेवेंस, पृथ्वी इज अर्थ, सो टाइम इज समय, समय आकाश और पृथ्वी, ऑल थ्री आर ट्रिनिटीज। और आदि, ये समय, आकाश और पृथ्वी, ये तीनों जो हैं, ये भी त्रिएकता है। आओ, कैसे? टाइम इज पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर। समय जो है वो भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल है। हेवेंस इज लेंथ, ब्रेथ, हाइट। और आकाश जो है लंबाई, चौड़ाई और गहराई है। एंड मैटर इज सॉलिड, लिक्विड, गैस। और जो पृथ्वी है वो है सख्त चीज है, तरल चीज है और गैस है। द ट्रायून गॉड क्रिएटेड अ ट्रिनिटी ऑफ ट्रिनिटीज। और त्रिएक परमेश्वर ने तीनों चीजों की त्रिएकता बनाई है। There's no beginning, only things within time, space, matter have a beginning. God is outside that. I don't just tell this to unbelievers. I tell Christians only because we have Holy Spirit living inside who can help us understand. और परमेश्वर ने जो समय है उसको वो त्रिएकता में बनाया, और ये बात भाई जो है विश्वासी लोगों को बताते हैं क्योंकि वो ही इस बात को समझ सकते हैं। अविश्वासी लोग तो समझ ही नहीं सकते इस बात को। When it comes to people of other faith, they simply share with them why you believe in Jesus. What is your, how is your life changed by him? Talk about him, proclaim him. Don't worry about Father, Son, Holy Spirit, all to explain to people. तो हाँ, मैं जो है सिर्फ प्रभु यीशु मसीह के बारे में प्रचार करें, सिर्फ प्रभु यीशु मसीह के बारे में बताएं, मेरे जीवन में प्रभु ने क्या किया वो बताएं, और आप ये त्रिएकता और बड़ी बड़ी बातों में ना फंसे। अपोस्टल पॉल वाज अ अपोस्टल, ही वाज अ वाइज मैन, ही वाज अ पावरफुल मैन, येट व्हेन ज्यूज आस्क्ड फॉर साइंस एंड जेंटाइल्स वांटेड विजडम, ही प्रीच्ड क्राइस्ट क्रूसिफाइड, दैट्स इट, द क्रॉस। और
पौलुस जो था बड़ा बुद्धिमान व्यक्ति था, इसलिए वो जब उसे यूनानी लोग ज्ञान की बात पूछते हैं, यहूदी लोग व्यवस्था की बात पूछते हैं, तो वो कुछ प्रचार नहीं करता, वो सिर्फ प्रभु यीशु मसीह के बारे में प्रचार करता है। So very simple. Apologetics means when people ask you why you believe in Jesus, you explain why you believe. Don't have to explain why so-and-so believes, why so-and-so believes, why you believe. And that will have an impact upon them and God will draw people to Jesus. तो जब लोग पूछते हैं आप ये विश्वास क्यों करते हैं, तो आप ये बताएं कि मैं इसलिए विश्वास करता हूं, ये ना कि फलाना इसलिए विश्वास करता है, फलाना इसलिए करता है, आपके आप क्यों विश्वास करते हैं वो आप बताएं। So we continue next week, it's a wonderful topic and my prayer is all of us will be equipped to share the gospel in our country to people who are sincerely searching for God and for the truth. तो हम इस विषय को अगले इस बात को अगली बार और इस पर मनन करेंगे, बड़ा सुंदर विषय है, क्योंकि ये बहुत जरूरी है कि हम इस परमेश्वर को सुसमाचार जो है परमेश्वर का पूरे हमारे देश में बल्कि सारी जगह इस सुसमाचार प्रचार हो। God bless you. परमेश्वर सबको आशीष दे।